मालिक हैरान था, कुत्ता परेशान था, बर्थडे का इंतजाम था और फिर जो हुआ इससे हर कोई अनजान था। हैप्पी बर्थडे टू यू जी, केक शेक है तो फिर बुलाओ जी, ऐसे ही तुम बुढ़े होते रहोगे। हैप्पी बर्थडे टू। रिपोर्ट विदुषी गुप्ता, newstrack.com। इस पे इतने खुश क्यों हो ऐ भाई, तुम तो बरसों पहले ही निकल चुके हो, तो बर्थडे वाला नाटक